हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल स्टडी विथ एक्सपेरिमेंट। आज हम न्यू एक्सपेरिमेंट करने वाले हैं कि पॉप साउंड कैसा होता है। इस एक्सपेरिमेंट को करने के लिए हमें चाहिए ड्राई टेस्ट ट्यूब एंड टेस्ट ट्यूब स्टैंड। इसके बाद हमें चाहिए डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, जिसे हम ड्रॉपर की मदद से 3 ml फिल कर लेते हैं। उसके बाद टेस्ट ट्यूब में टिप कर देंगे। टेस्ट ट्यूब में हाइड्रोक्लोरिक एसिड डिप करने के बाद हमें चाहिए एल्युमिनियम फॉयल। हम इसमें से एल्युमिनियम फॉयल की सम पीसेस लेंगे और इसे हाइड्रोक्लोरिक एसिड में डिप कर देते हैं। जब हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड में एल्युमिनियम फॉयल को डिप करते हैं तो इसमें से रिएक्शन होना स्टार्ट हो जाता है। आप देख सकते हैं कि इसमें बबल बनना स्टार्ट हो चुका है। जब एल्युमिनियम फॉयल एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड को एक साथ मिक्स किया जाता है तो ये हाइड्रोजन गैस निकालते हैं। और इस एक्सपेरिमेंट को टेस्ट करने के लिए जब हम इसके पास माचिस की जलती हुई तीली ले जाते हैं तो ये एक प्रकार की आवाज़ करते हैं, जिसे हम पॉप साउंड कहते हैं। इस एक्सपेरिमेंट को आप घर पर करके देख सकते हैं।